رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم كل سورة فاتحة کا ذکر ہوا اور سورہ فاتحہ میں جو جو مضامین تھے وہ آپ کے سامنے تفصیل کے ساتھ ذکر کر دیے گئے. سورہ فاتحہ کے جو 15 نام تھے وہ بتا دیے گئے. تو اب سورہ فاتحہ کی جو ابتدا ہے اللہ تعالیٰ نے شروع کی ہے الحمدللہ رب العالمین. آپ حیران ہوں گے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں سب سے زیادہ جو الفاظ استعمال کیے اپنی صفات میں سے وہ رب کا لفظ استعمال کیا ہے. تو اللہ تعالیٰ نے الحمدللہ رب العالمین کے لفظ سے ابتدا کی, رب کی پہچان کروائی, رب کا تعارف کروایا. اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ انسان کو سب سے بڑا جو دھوکہ لگا ہے وہ اللہ کے رب ہونے میں لگا ہے. اور رب کا مطلب ہوتا ہے پالنے والا, پالنہار. ہم سب مانتے ہیں کہ خالق اللہ ہیں. اگر ہم سے کوئی سوال کرے پیدا کرنے والا کون ہے, ہم کہیں گے اللہ ہیں. مارنے والا کون ہے, ہم کہیں گے اللہ ہے. زندہ کرنے والا کون ہے, سب کہیں گے, کچے ایمان والے بھی پکے ایمان والے بھی, کہ زندہ کرنے والے اللہ ہیں. ہم پوچھیں قیامت بپا کرنے والا کون ہے, سب کہیں گے اللہ ہیں. کوئی سوال کرے قیامت کے دن کا مالک اور شہنشاہ کون ہے, سب کہیں گے اللہ ہیں. لیکن اگر ہم سے کوئی سوال کرے کہ تمہارا کھلانے پلانے والا کون ہے, تو کہیں نہ کہیں اندر چور ہوگا, ہم نہیں کہیں گے کہ اللہ ہیں. زبان سے تو کہہ دیں گے اللہ کھلاتے ہیں, لیکن ہمارا اس میں سب سے بڑا جو چور ہے دل کے اندر وہ رب ہونے کے بارے میں, پالنے والے کے بارے میں شک پیدا ہو گیا. ہم میں سے ہر ایک نے اپنے پالنے والے الگ الگ بنائے ہوئے ہیں. ہم نے الگ الگ کیسے بنائے ہیں, ملازموں نے اپنے پالنے والے اپنے مالک ان کو رب بنایا ہوا ہے. بچوں کے رب ان کے ماں اور باپ ہیں. بچوں کا یقین ہی نہیں ہوتا یا ان کو ان چیز کا پتہ ہی نہیں ہوتا کہ ہمارا پالنے والا اللہ ہے. اور عورتوں کا یقین ہے کہ ہمارے پالنے والے مائیں ہیں تو وہ اپنے بیٹوں کو اپنا رب سمجھتی ہیں. بیویاں ہیں وہ اپنے خاوندوں کو اپنا رب سمجھتی ہیں. اولاد بڑی ہو جاتی ہے تو ماں اور باپ سب کی امیدیں اپنی اولاد پہ لگتی ہیں کہ یہ ہمیں کھلائیں گی پلائیں گی, بڑھاپے کا سہارا بنیں گی. تو اس لفظ میں سب سے زیادہ دھوکہ ہمیں پڑا ہے. اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کو شروع یہیں سے کیا, رب. یہ غلط یقین ہمارے دلوں سے ختم کرنے کے لیے الحمدللہ رب العالمین. تعریفیں میرے لیے ہیں کیونکہ میں کل عالمین سارے جہانوں کا پالنے والا ہوں. جتنی زمین میں مخلوقات ہیں 18,000 قسم کی مخلوقات اس زمین پر بستی ہیں. اس میں رینگنے والے بھی ہیں, چنگھاڑنے والے بھی ہیں, دھاڑنے والے بھی ہیں, پھنکارنے والے بھی ہیں, چیخو پکار کرنے والے بھی ہیں, ہن ہنانے والے بھی ہیں, انسان کی طرح سینکڑوں ہزاروں بولیاں بولنے والے بھی ہیں. اللہ سب کو پالتا ہے. جہاں جہاں جس جس چیز کو جب جب ضرورت ہوتی ہے اللہ وہاں وہاں ان کی خوراک ان کو پہنچاتا ہے. شیر کو اللہ تازہ خون روزانہ پہنچاتا ہے. گیدڑوں بھیڑیوں کو ان کی خوراک پہنچاتا ہے. سمندر میں بڑی بڑی مچھلیوں کو اللہ ان کی خوراک پہنچاتا ہے. سلیمان علیہ الصلاۃ والسلام نے کہا تھا نا, یا اللہ تیری مخلوق کی دعوت کرنا چاہتا ہوں, تیری مخلوق کی دعوت کرنا چاہتا ہوں. تو اللہ نے کہا کہ تم سے ہو نہیں سکے گا, میں رب ہوں, میں اپنی مخلوق کو پال سکتا ہوں, میرے سوا کوئی نہیں پال سکتا, کوئی نہیں پال سکتا. سلیمان علیہ الصلاۃ والسلام نے اصرار کیا, گویا کہ ضد لگا لی, یا اللہ میں کروں گا. تو اللہ تعالیٰ نے کہا چلیں پھر آپ دعوت کا انتظام کریں. تو 6 مہینے جنات بھی ہیں انسان بھی ہیں, کھانے پک رہے ہیں, اور 6 مہینے تک پکا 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 کے شہر کے شہر بھر دیے جاتے ہیں.
अब सुलेमान अलैहिस्सलाम ये समझ रहे हैं कि मैंने बड़ी बेहतरीन किस्म का दावत का इंतज़ाम कर लिया है और अल्लाह की मखलूक को खिला पिला दूँगा। तो हज़रत सुलेमान ने कहा, या अल्लाह अपनी मखलूक को भेजें। तो अल्लाह ने कहा, कौन सी मखलूक को भेजूँ? तो हज़रत सुलेमान ने कहा, अच्छा पानी वाली मखलूक को भेज दें। तो अल्लाह ताला ने अपनी पानी वाली मखलूक में से इतनी बड़ी मछली को भेजा कि एक निवाले में जिन्नात और इंसानों का बनाया हुआ 6 माह का खाना, वो सारा खाना एक निवाले में खा गई। और खाने के बाद कहने लगी कि मुझे और चाहिए, मुझे और चाहिए। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम हक्का बक्का और परेशान के 6 महीने का बनाया हुआ खाने के निवाले में खा गई, और कहाँ से दूँ? तो वो मछली कहने लगी कि मेरा रब मुझे रोज़ाना ऐसे 3 निवाले खिलाता है, तू आज तूने मुझे भूखा मार दिया, मेरा रब मुझे रोज़ाना ऐसे 3 निवाले खिलाता है। तो अल्लाह तो सबको पालते हैं, अल्लाह माँ के पेट में एक बच्चे को कैसे पालते हैं? यही अल्लाह कह रहे हैं कि मैं रब हूँ, मैं पालने वाला हूँ। गंदे खून से पानी में बच्चा रह नहीं सकता, लेकिन माँ के पेट में पानी ना हो बच्चा मर जाता है। खून इंसान जिंदा होकर पिए तो इंसान उस खून की वजह से मर जाता है, लेकिन माँ के पेट में वही उसी खून में कमी आ जाए तो बच्चा वहाँ कमी की वजह से मर जाता है। तो अल्लाह कह रहे हैं कि मैं रब हूँ, मैं पालने वाला हूँ। तो सबसे बड़ा धोखा हम इंसानों को अल्लाह के रब होने में लगा। तो अल्लाह ताला ने कुरान करीम की इब्तदा यहीं से की, कुरान करीम की इंतहा भी यहीं पे की। आप देखें ना, कुरान करीम ख़त्म कहाँ पे? आखिरी 2 सूरतों में, कुल आऊज़ु बिरब्बिल फलक, रब का लफ्ज़, कुल आऊज़ु बिरब्बिन नास, रब रब के अल्लाह हमें नारे लगवा रहे हैं। नमाज में जगह जगह सुबहान रब्बियल अज़ीम, सुबहान रब्बियल आला, रब्बना लकल हम्द, रब्बी जअलनी, जगह जगह रब्बना आतिना फिद दुनिया, रब्बना ज़लमना अनफुसना। सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाली अल्लाह ताला की सिफात में से अल्लाह ताला ने ये रब का लफ्ज़ इस्तेमाल किया है कि बंदो मेरे साथ अपने ताल्लुक़ को मज़बूत बनाओ, मुझ पर अपने यकीन को बांध लो, मैं तुम्हारा पालनहार हूँ, मैं तुम्हारा दस्तगीर हूँ, मैं तुम्हारा ख्याल रखने वाला हूँ। मूसा अलैहिस्सलाम कहीं जा रहे थे, बड़ा अजीब व गरीब पत्थर नज़र आया, तो अल्लाह से कहने लगे ये पत्थर कैसा है? तो वही आए कि इस पत्थर के ऊपर अपनी लाठी को मारें। मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी लाठी को मारा तो पत्थर में से फिर पत्थर निकला, उसको भी तोड़ा, फिर पत्थर निकला। 3 पत्थरों को जब तोड़ा तो क्या देखते हैं, अंदर एक काले सिया पत्थर में एक काली चूंटी है, उसके मुंह में सब्ज़ रंग का पत्ता है, सब्ज़ रंग का पत्ता है। वही आए कि मूसा अपने कान को इस कीड़े के करीब करो। मूसा अलैहिस्सलाम ने जो अपने कान को कीड़े के करीब किया तो वो कीड़ा कह रहा था, सुबहान मन यरानी व यारिफु मकानी व यस्मउ कलामी व यरज़ुकुनी व ला यंसानी, पाक है वो ज़ात जो मुझे इन 3 अंधेरे पत्थरों में भी, अंधेरी रात में भी देखती है, व यारिफु मकानी जिसे मेरी जगह का कभी पता है, व यस्मउ कलामी मेरी पुकार को भी सुनती है, वया रुजुकुनी वला यंसानी और मुझे इस जगह पे भी ताज़ा रिस्क फराहम करती है, मुझे भूलती कोई नहीं है, मुझे भूलती कोई नहीं है। तो एक कीड़े का अल्लाह के ऊपर रब का इतना यकीन है, इसीलिए एक हदीस मुबारक में सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लौ अन्नकुम ततवक्कलूना अलल्लाहि हक्का तवक्कुलिही लरज़क़कुम कमा यरज़ुकु अत्तय्यिर तगदु खिमासन वतरूहु बितना। ए बंदो, अगर तुम अल्लाह की ज़ात पर ऐसा यकीन कर लो जैसा परिंदों का यकीन होता है, अल्लाह तुम्हें ऐसे खिलाएगा जैसे परिंदों को खिलाता है कि सुबह खाली पोटे घरों से निकलते हैं, शाम को जब घर वापस लौटते हैं तो उनके पोटे भरे हुए होते हैं। तो अल्लाह की ज़ात पर अपनी यकीन को मज़बूत करना, अल्लाह की ज़ात पर अपनी यकीन को बढ़ाना, अल्लाह की ज़ात पर अपनी यकीन को मज़बूत कर लेना, ये है तवक्कुल, ये है रब की पहचान, ये है रब को पहचानना। तो अल्लाह ताला ने यहाँ से रब को शुरू किया और अल्लाह ताला जो है ख़त्म भी कुरान करीम को यहीं पे कर रहे हैं और रब रब के नारे लगवा रहे हैं। तो कोशिश करें
अल्लाह ताला के साथ जो रबूबियत का ताल्लुक है वो हम अपना मजबूत करें, अपने तवक्कुल को बढ़ाएं और इन आयात में गौर करें। देखें, हम निशानदेही कर सकते हैं, ज़ाहिर है सारे कुरान करीम को बयान करना तो इतने अरसे में एक नामुमकिन सी बात होती है। बस इंशाल्लाह हम इशारे करते जाएंगे, इन इशारों से ही आप आगे ख़ुद से पढ़ने की कोशिश कीजिएगा। तो मैंने एक इशारा ये कर दिया कि अल्लाह की सिफ़त रबूबियत सबसे ज़्यादा अल्लाह ताला ने कुरान करीम के अंदर उसका इस्तेमाल किया है। कुरान करीम की इब्तिदा भी यहीं से की, कुरान करीम की इंतहा भी यहीं पर की है। नमाज में भी हमें इसी लफ्ज़ को बार बार दोहराया गया है। उसकी वजह कि हमारा या हर इंसान का सबसे ज़्यादा जो कमज़ोर यकीन है वो अल्लाह के रब होने पर होता है। हर एक ने अपने अपने रब बनाए हैं, दुकानदारों ने अपना रब दुकान को बनाया हुआ है, औलाद के रब, रब किसे बोलते हैं, जिससे पलने का ख्याल हो, ये तारीख भी जहन में रखें। रब बोलते हैं जिससे पलने का ख्याल हो। तो मुलाजिमों का ख्याल अपनी दुकानों से, अपने मालिकों से पलने का होता है, माँ बाप का पलने का ख्याल अपनी औलाद से होता है, औलाद का पलने का ख्याल अपने माँ बाप से होता है, और जनाब वो बीवियों का पलने का ख्याल अपने खामदों से होता है। तो जिससे पलने का ख्याल पैदा हो गया, अरबी ज़ुबान में उसको रब कहा जाता है। तो अब हम देख लें कि हमारा पलने का ख्याल और हमारा ये ख्याल किस पर है कि हमारा पालने वाला कौन है। तो अगर ये यकीन और ख्याल है कि पालने वाला अल्लाह है, वो सब का रब हमें भी पालेगा, तो अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। और अगर इस चीज़ के अंदर कमज़ोरी है तो थोड़ी सी फ़िक्र करनी चाहिए, और जो है वो अपने यकीन और अल्लाह के ज़ात के साथ ताल्लुक को मज़बूत बनाना चाहिए। नंबर दो सूरत सूरह बकरा है। आज इंशाल्लाह हम पहला जो पारा है उसका खुलासा पढ़ लेते हैं, देख लेते हैं। सूरह बकरा ये 286 आयात पर मुश्तमिल कुरान करीम की सबसे बड़ी सूरत है, और इस सूरत का जो नाम है सूरह बकरा रखा गया है। बकरा अरबी ज़ुबान में गाय को कहते हैं। याद रखें, कुरान करीम में जो जो नाम इस्तेमाल हुए हैं या जिस सूरत में ज़्यादा मज़ामीन इस्तेमाल हुए हैं, तो उस सूरत के किसी हिस्से, किसी नाम से अल्लाह सूरत का नाम रख देते हैं। जैसे सूरह बकरा, सूरह बकरा में जो है वो बकरा का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ तो इसका नाम ही सूरतुल बकरा रखा गया। सूरतुन निसा में औरतों के अहकाम मसाइल ज़िक्र किए गए, उसका नाम ही सूरतुन निसा रखा गया। सूरह आले इमरान है, उसमें हज़रत इमरान का ज़िक्र किया गया, उनकी औलाद का, तो उसका नाम ही आले इमरान पड़ गया। तो इस तरह से अल्लाह ताला ने सूरतों के नाम, वो सूरतों में जो मज़ामीन या कोई लफ्ज़ इस्तेमाल होता है उसकी वजह से सूरत का नाम भी तय कर दिया जाता है। तो सूरह बकरा अल्लाह ताला ने गाय का जो इसमें किस्सा ज़िक्र किया है, इसमें कई हिकमतें हैं। यानी हम कहते हैं ना कि एक तीर से दो शिकार किए, और अल्लाह जो है वो अपनी कुदरत ज़ाहिर करके रहता है, वो एक तीर से कई शिकार करता है, वो जैसे चाहता है कर लेता है। अब आप देखें, बनी इसराइल में कुछ भतीजे थे, भतीजे, चचा मालदार था, चचा नेक था, और अल्लाह ताला ने उसकी नेकी की वजह से उसको गोया के शहादत का दर्जा देना था। अपने अमलों की वजह से वो इस दर्जे को नहीं पा सकता था, लेकिन कत्ल होकर, शहीद होकर वो उस दर्जे को पा सकता था। अच्छा, एक ये चचा की कहानी है। भतीजे जालिम थे, और आपको पता कि अल्लाह जालिम को दुनिया में छोड़ता नहीं है, अल्लाह जालिमों से दुनिया में इंतकाम ले लेता है। अच्छा, ये दो चीज़ें। तीसरी चीज़ ये थी कि उसी उन्हीं दिनों में बनी इसराइल के अंदर एक तबका ऐसा था जिसने मरने के बाद ज़िंदा होने का इनकार कर दिया। उसने कहा, मरने के बाद कैसे ज़िंदा हो सकते हैं, हमारी तो हड्डियाँ भी मिट्टी में गल सड़ जाती हैं, दोबारा कैसे ज़िंदा होंगे, ये नामुमकिन सी बात है, ये जो वक्त के अनबिया कह रहे हैं ये गलत बात है। उन्होंने इसका इनकार कर दिया। अच्छा, चौथी चीज़ क्या है, मिस्रियों के दिल के अंदर, उनके अंदर गायें की मोहब्बत रची बसी हुई थी, जैसा कि आजकल हिंदुओं के दिलों के अंदर गायें की मोहब्बत रची बसी हुई है, वो उसको अपनी देवी, अपना खुदा, भगवान, देवता मानते हैं, और गाय के ज़िबा होने पर मुसलमानों को ज़िबा करने की कोशिश करते हैं। तो ये चार चीज़ें बड़ी बड़ी गलतियां। मैंने क्या अर्ज़ किया कि एक तो अल्लाह ताला ने वो चचा को शहादत के दर्जे पर फाइज करना था, भतीजे जो के जालिम थे उनको पकड़वाना था, अल्लाह ने ये भी साबित करना था
कि मरने के बाद इंसान दोबारा ज़िंदा किया जाएगा, उसकी मिसाल अल्लाह ने यहाँ पर पेश करनी थी। और चौथी जो चीज़ है, जिन लोगों के दिल में अल्लाह की मोहब्बत के अलावा गाय की मोहब्बत आ चुकी थी, तो उनकी मोहब्बत को भी ख़त्म करना था। और ये बतलाना मकसूद था कि गायें तो अल्लाह की पैदा करदा एक चीज़ है, ये देवी देवता, ये खुदा नहीं बन सकते, ये ज़िबा होने के लायक है। अब अल्लाह ने क्या तदबीर चली, अल्लाह ने क्या चाल चली, अब सुने आप। हुआ ये कि चचा जो था, चचा बहुत मालदार था, पैसे वाला था, तो भतीजों ने अपने चचा की दौलत हथियाने के लिए चचा को कत्ल कर दिया कि चचा कत्ल होगा, सारी दौलत और पैसे हमारे पास आ जाएंगे। तो भतीजों ने चचा को कत्ल कर दिया। कत्ल करने के बाद चचा की लाश को उठाकर ये किसी और शख्स के दरवाज़े पर डाल दी। अब किसी और शख्स के दरवाज़े पर डाली, जब सुबह हुई तो लोगों ने समझा कि जिसके दरवाज़े से लाश मिली है यही कातिल है। उसके ख़िलाफ़ मुकदमा लेकर मूसा अलैहिस्सलाम के पास आए। अब मूसा अलैहिस्सलाम पर वही आई, आहिस्ता आहिस्ता वही आती गई, पता चलता गया कि अल्लाह ताला ऐलान करते गए, कहीं ने कहें कि गाय ज़िबा करें और जो है वो। अब यहाँ एक पांचवा वाक्य भी जोड़ लें, एक यतीम बच्चा था। अल्लाह जब किसको नवाजना चाहे, जिसको हमारी ज़ुबान में कहते हैं अल्लाह जब जिसकी हलाल की लाठी निकलवाना चाहे, तो एक बच्चा था। अब बनी इसराइल वाले पूछ रहे हैं कि अल्लाह ने कहा गाय ज़िबा कर दो, गाय ज़िबा करने के बाद उसका कुछ हिस्सा मकतूल के जिस्म पर मारो तो वो खुद बोल पड़ेगा मेरा कातिल कौन है। अब बनी इसराइल वाले इतने बदबخت निकले कि ये पूछने लगे गाय कैसी हो, तो अल्लाह ने बता दिया कि वो इतनी उम्र की हो। फिर पूछने लगे उसका रंग कैसा हो, तो फिर अल्लाह ताला ने कहा कि जनाब जो है वो ऐसी सी हो। फिर पूछने लगे कि वो हल चलाने वाली हो ना हो, अल्लाह ने फिर आयतें उतार दी। अब ये पूछ रहे हैं, बार बार पूछ रहे हैं। जब अल्लाह ने ये कह दिया था कि गाय ज़िबा कर दो तो कोई भी गाय ज़िबा करते, लेकिन ये सवाल पर सवाल, सवाल पर सवाल। इसीलिए कहा गया है कि ज़्यादा खोज कुरेद वाले बेवकूफ़ाना सवाल नहीं करने चाहिए, इंसान अपने सवालों में फंस जाता है। अब ये सवाल करते रहे तो अल्लाह ने सख्त शर्त लगा दी कि ऐसी गायें हों जिसका रंग ये जर्द किस्म का हो, और वो पूरी दुनिया के अंदर एक ही गायें थी पूरी दुनिया में। अब ये उस गाय के मालिक के पास पहुँचे हैं, वो गायें थी एक यतीम बच्चे की, तो उस बच्चे के बड़ों ने कहा हम तुम्हें गाय इस सूरत में बेचेंगे कि इसकी खाल में जितना सोना आ सकता है इतना सोना तुम लोगों को हमें देना पड़ेगा। अब ये मजबूर थे बनी इसराइल वाले, लिहाजा उन्होंने क्या किया, गायें को ज़िबा किया, उसकी खाल में जितना सोना आया उतना सोना भर कर उस यतीम बच्चे को दिया। तो अल्लाह ताला ने यूँ इस तरह से अपना गैबी निज़ाम चलाकर यतीम बच्चे की कफालत की और उसकी सात नस्लों तक के लिए उसको सोने से मालामाल कर दिया। अब आप वो मैं जो ज़िक्र कर रहा था कि अल्लाह अपना निज़ाम देखें कैसे चला रहे हैं। अब ये कत्ल हो गया, तो कत्ल होने के बाद ये गायें भी मिल गई, तो अल्लाह ने कहा कि गायें को ज़िबा करके मकतूल की मैयत पे मारो तो वो खुद बोल पड़ेगा। चुनाचे गायें को ज़िबा की, गायें को ज़िबा करने के बाद मकतूल पर इसका गोश्त का हिस्सा मारा गया, तो उसने बता दिया कि मेरे कातिल तो मेरे भतीजे हैं। यूँ भतीजों को पकड़ लिया गया। अच्छा, दूसरा फिर यहाँ पर उनकी बात भी, जो जिन लोगों का अकीदा था कि मरने के बाद दोबारा ज़िंदा नहीं हो सकते, तो उनका ये गलत अकीदा भी ख़त्म हो गया और वो सही अकीदे की तरफ आ गए कि अल्लाह तो इस गाय को ज़िबा होने के बाद मुर्दे पर मारने से उस मुर्दे को जब यहाँ ज़िंदा कर सकते हैं, तो अल्लाह अपनी ताकत और कुदरत से मरने के बाद हशर हड्डियाँ गल चुकने के बाद भी ज़िंदा कर सकता, उनका अकीदा भी ठीक हो गया। और जो लोग गाय की पूजा करते थे और ये समझते थे कि गाय के ज़िबा होने से पता नहीं क्या मुसीबतें बलाएँ नाजिल ना हो जाएँ, तो जब गाय ज़िबा की तो कुछ भी नहीं हुआ, उससे उनकी बदअकीदगी भी ख़त्म हो गई कि गायें जो है वो हमारा खुदा देवी देवता नहीं हो सकता। तो इस तरह अल्लाह ताला ने एक ही वाक़े के अंदर कई लोगों की इस्लाह कर दी। तो ये तो था इनका गायें वाला वाक़या जो पेश आया है। फिर अल्लाह ताला ने सूरह बकरा की जो इब्तिदा है वो की है अलिफ लाम मीम से।
अलिफ लाम मीम से सूरह बकरा की इब्तिदा की है। मैं आपको पहले ये चीज़ें बता दूं, फिर इस पर इंशाल्लाह हम थोड़ी बात कर लेंगे। अल्लाह ताला ने अलिफ लाम मीम से इब्तिदा की है, फिर आगे चलकर इंसानों की तीन किस्में बताई हैं इस सूरत में, और पहले पारे में हम जिक्र कर रहे हैं। तीन किस्म के इंसान होते हैं, मोमिन होते हैं, काफिर होते हैं, मुनाफिक होते हैं। ईमान वाले हैं, कुफर वाले हैं, निफाक वाले हैं। फिर ईमान वालों की पांच खूबियां बताई हैं कि ईमान वालों की पांच खूबियां हैं। पांच खूबियां क्या हैं कि जो ईमान वाले हैं मोमिन, उनका गैब पर यकीन होता है। उन्होंने मुझे नहीं देखा, उन्होंने मेरे अंबिया को नहीं देखा, उन्होंने जन्नत और जहन्नम को नहीं देखा, लेकिन वो इस पर यकीन रखते हैं कि अल्लाह भी हैं, अल्लाह के अंबिया भी आए थे, जन्नत और जहन्नम का तसव्वुर भी रखते हैं, तो ये गैब पर ईमान रखते हैं। नंबर दो, ईमान वालों की खूबी क्या है कि वो नमाज को कायम करते हैं। अल्लज़ीन युमिनूना बिलगैब व युकीमूना अस्सला, नमाज को कायम करते हैं, नमाज को किसी हालत में भी नहीं छोड़ते। नंबर तीन खूबी क्या है ईमान वालों की, अदाए ज़कात, वो ज़कात भी देते हैं, अपना माल भी खर्च करते हैं। तो नमाज जो है वो जिस्म की ज़कात है, और अपने जो अल्लाह ने माल दिया है 2.5%, उसकी ज़कात भी अदा करते हैं। फिर नंबर चार खूबी क्या बताई कि तमाम आसमानी किताबों पर और अंबिया पर यकीन भी रखते हैं। और नंबर पांच खूबी क्या बताई कि आखरत के बारे में उनका यकीन इतना पुख्ता है कि उसमें उनको कोई शक नहीं है। हर मुसलमान को 100% यकीन है कि मरने के बाद दोबारा ज़िंदा किए जाएंगे, मरने के बाद असल जहां शुरू होने वाला है, या तो जन्नत है या जहन्नम का जहान है, वो हमेशा हमेशा की ज़िंदगी है। तो आखिरत की तस्दीक करते हैं। ये पांच खूबियां ईमान वालों की बताई हैं। फिर अल्लाह ताला ने कुफ्फार का दो आयात में तस्किरा किया के काफिर कैसे से हैं। इन्नल्लज़ीना कफरू सवाउन अलैहिम अअंदरतहुम, काफिरों के दिलों पर तो मोर लग चुकी है, उनको डराना ना डराना बराबर होता है। तो कुफ्फार का तस्किरा किया है। फिर अल्लाह ताला ने मुनाफिकीन का तस्किरा किया। देखिए, काफिरों का तस्किरा दो आयात में किया और मुनाफिकीन का तस्किरा 13 आयात में अल्लाह ताला ने किया है। और ये 13 आयात में जो मुनाफिकीन का तस्किरा है, वो अलामतें भी बता दी हैं कि मुनाफिकीन के अंदर क्या क्या अलामतें, 12 अलामतें बताई हैं जो मुनाफिकीन में होती हैं। तो ये हमारे लिए हैं कि अल्लाह ना करे कि जो अलामतें मुनाफिकीन की हैं उनमें से कोई अलामत हम में ना पाई जाए। और याद रखें, अल्लाह ताला कुरान करीम में फरमा रहे हैं, इन्नल मुनाफिकीन फिद दरकिल असफल मिनन नार, जहन्नम के जो सबसे नीचे का तहखाना है, सबसे नीचे की जहन्नम है, जहां सारे जहन्नमियों का खून जमा होगा, जहां सारे जहन्नमियों की पीप जमा होगी, जहां सारे जहन्नम वालों का गंद और गलाजतें जमा होंगी, ये वो कैद खाना और इंतहाई बुरी तरीन जगह, ये वो जगह है जिससे बाकी जहन्नम भी पना मांगती हैं, इस जहन्नम के अंदर मुनाफिकीन को डाला जाएगा। तो ये अल्लाह ताला ने मुनाफिकीन को बड़ी सख्त सज़ा दी। और मुनाफिकीन के फिर 12 औसाफ़, 12 अलामतें बताई हैं। अल्लाह ना करे हम मुसलमानों में से कोई एक अलामत इनके अंदर पाई जाए, अल्लाह ना करे। अब वो अलामतें क्या हैं, मैं आपको बता रहा हूँ वो अलामतें क्या हैं। अगर खुदा ना खास्ता, अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे, हम में से किसी में वो अलामत जो मुनाफिकीन के अंदर पाई जाती है, अगर पाई जा रही है, तो हम उससे तौबा करें, हम उस वसफ़ को और बुरी आदत को छोड़ने की कोशिश करें। वो 12 क्या हैं? नंबर एक, झूठ बोलना, झूठे मुनाफिकीन की अलामत है, वो झूठ बहुत बोलते हैं। नंबर दो, मुनाफिकीन की अलामत है कि धोखा दही से काम लेते हैं, धोखेबाज होते हैं। नंबर तीन क्या अलामत है, आदम शऊर, समझने की कोशिश नहीं करते, उनमें शऊर नहीं होता, समझ नहीं होती, और समझने की कोशिश नहीं करते, सीखने की कोशिश नहीं करते, अपने आप को 30 मार खां समझते हैं, समझते हैं कि हमें सब पता है, तुम्हारे समझाने की ज़रूरत नहीं है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मुनाफिकीन से बात किया करते थे तो कहा करते थे कि हमें पता है, हमें सब चीज़ों का पता है। तो अल्लाह ना करे ये हम में से किसी के अंदर ये अलामत हो कि हमें जब हमारे बड़े समझाने की कोशिश करते हैं, हमें रोकने की कोशिश करते हैं, तो हम क्या कहते हैं कि हमें सब पता है, आप ना बताएं, हमें सब जानते हैं। तो ये जो अलामत है ये ठीक नहीं है, ये तो मुनाफिकीन की अलामत है। नंबर चार जो अल्लाह ताला ने मुनाफिकीन की निशानी जिक्र की है, वो है दिली बीमारियाँ। एक होती है जिस्मानी बीमारियाँ, एक होती है कल्बी रूहानी बीमारियाँ। उनमें से क्या है, हसद,
हसद की बीमारी, किसी के पास कोई नेमत आती थी तो मुनाफिकीन तड़पते थे कि इसके पास ये दौलत कहाँ से आ गई, इसके पास ये इज़्ज़त क्यों आ गई, इसको शोहरत क्यों मिल गई, तो मुनाफिकीन तड़पा करते थे। ये अलामत हसद करना, अल्लाह ताला कुरान करीम में मुनाफिकीन की पहचान और अलामत बता रहे हैं। नंबर दो, इसी में कल्बी बीमारियों में तकब्बुर, अपने आप को बड़ा समझना। मुनाफिकीन में से जिसके पास ज़्यादा माल होता था वो समझता था कि मैं ही सरदार हूँ, मैं ही चौधरी हूँ, मैं ही सबसे बड़ा हूँ, मेरे हम पल्ला कोई नहीं है। और अगर किसी को सरदारी मिल जाती थी तो वो सरदार ये समझता था कि मैं ही सबसे बड़ा हूँ, मैं ही सबसे ज़्यादा ताकतवर हूँ और मेरे मुकाबले का कोई नहीं है। अपने ग़ुलामों के साथ जानवरों से ज़्यादा बदतर सलूक किया करते थे तकब्बुर में आकर। तो ये कल्बी बीमारियाँ, ये अल्लाह इसको मुनाफिकीन की अलामत और पहचान बता रहे हैं। और एक जो है हिर्स और लालच, तमा और लालच। तमा और लालच क्या होती है कि अल्लाह ताला दे दे लेकिन मज़ीद की तलब। अल्लाह ताला ने दौलत दे दी जिससे गुजारा हो रहा है लेकिन इतनी हो कि जनाब हम नुमाया नज़र आएँ। अल्लाह ताला ने इज़्ज़त दे दी जिससे लोग माशरे में अच्छा समझते हैं लेकिन इतनी उसकी तलब लालच कि उस इज़्ज़त के हुसूल के लिए हलाल भी करें हराम भी करें। ये होती है तम और लालच, किसी चीज़ में हद से ज़्यादा तलब करना, तमन्ना करना। अच्छी चीज़ों के अंदर भी ठीक नहीं है, हाँ इबादात में तो ये तम और लालच करना ठीक है लेकिन ये हिर्स लालच ये चीज़ों के अंदर, दुनिया की मादे की चीज़ों के अंदर, ये मुनाफिकीन की अलामत अल्लाह ताला इसे बता रहे हैं। नंबर पाँच अलामत जो मुनाफिकीन की बताई है वो क्या है, मकरो फरेब, धोखा से काम लेते थे और धोखा को फनकारी समझते थे। अल्लाह माफ़ फरमाए, आज मेरे आपके घर वाले भी, हमारी औलादें भी ऑफिसों में काम करती हैं, उनकी दुकानें हैं, जो धोखा ज़्यादा देने का माहिर है उसको ज़्यादा बड़ा फनकार समझा जाता है, उसको ज़्यादा होशियार समझा जाता है कि ये तो भाई बड़ी चालाकी तेज़ी के साथ अपने सौदे को, सामान को बेच लेता है, ये मकरो फरेब है, दो नंबर को एक नंबर बता के बेच लेता है, हाथ की सफाई बहुत ज़्यादा है, ये चर्ब ज़ुबान है, बातें बहुत बना के लोगों को वरगला लेता है। तो ये मुनाफिकीन की अलामत है। मुसलमान की पहचान ये नहीं है किसी को धोखा फरेब में रख कर काम करवाए। अल्लाह माफ़ फरमाए, ये धोखा फरेब हम शादी ब्याह में भी करते हैं, हमें पता है कि हमारी बच्ची के अंदर ये ऐब है, ये नक्श है, ये कमी है, लेकिन फिर भी हम अपनी बच्ची की शादी कर देते हैं बावजूद इसके कि उसके अंदर ये ऐब है, और दूसरे घर वालों को धोखे में डाल देते हैं। मेरे पास कितने लोग आकर ये वाकया सुनाते हैं। इसी तरह अपने हमारे बेटे में ऐब है, बेटे में नक्स होता है, वो शराबी है, वो चर्स जुए का आदि है, हमें पता है कि मेरा बेटा जुल्म कर बैठेगा, ये अपनी बीवी का ख्याल नहीं कर पाएगा, ये अपनी बीवी के ऊपर भी जुल्म करेगा, उनके ख़ानदान को भी तोड़ के रख देगा, लेकिन हम अपनी बेटों की तारीफ़ें करते नहीं थकते, बड़ा अच्छा है, बड़ा नेक सीरत है, इसमें कोई ऐब नहीं है। इस तरह जो रिश्ता करते हैं ये धोखा फरेब की बुनियाद पर होता है और ये निभ भी नहीं पाता, और सबसे बढ़कर ये मुनाफिकीन की अलामत है, मुनाफिकीन की अलामत है। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आदत मुबारक तो ये थी, अगर सौदा बेचना होता और गंदम के ढेर पर बारिश आ जाती तो वो अलग कर दिया करते थे, अलग कर दिया करते थे ताकि ख़रीदार के सामने सूखी गंदम और गीली गंदम वाज़ होकर आ जाए और कोई धोखे के अंदर मुब्तला ना रहे। आप अलैहिस्सलाम ने वाज़ फरमाया, लैसा मिन्ना अलखुदा, धोखा देने वाला हम में से नहीं है, लैसा मिन्ना मन गशना, मकर व फरेब करने वाला, खोट करने वाला हम में से नहीं है। तो हम कितनी जगहों पर यह करते हैं, बच्चियों के रिश्ते में, बच्चों के रिश्ते में, लेन देन के अंदर दो नंबर को एक नंबर बताकर बेच देते हैं और अपनी बेटियों के ऐब भी छुपा लेते हैं, बेटों के ऐब भी ठीक है, ऐब छुपाने चाहिए लेकिन ऐसा ऐब जिसकी वजह से आगे घर ही ना चल सके, ऐसा ऐब जिसकी वजह से ज़िंदगी की गाड़ी मुतासिर हो जाए तो वो बता लेना चाहिए, उसके हिसाब से अपने रिश्तों को तय करना चाहिए, वरना करेंगे तो धोखे फरेब के ज़ुमरे में आएंगे और अल्लाह के यहाँ मुनाफिकीन के सफ़ में दाखिल कर दिए जाएंगे। नंबर छः अलामत क्या है, इंशाल्लाह इन चीज़ों के ऊपर अलग से तफसीली
बड़ी डिटेल के साथ हम इंशाल्लाह वर्कशॉप्स किया करेंगे। अब तो मकसद ये है कि कुरान करीम के अंदर जिक्र होने वाले जो मजामीन हैं बस वो पता चल जाएं, ताकि आपको अंदाज़ा हो कि कुरान करीम में है क्या, वरना हर टॉपिक को लेकर पूरा डेढ़ डेढ़ घंटा बात की जा सकती है। लेकिन इंशाल्लाह इन चीज़ों के लिए हम फिर वक्त निकाल लेंगे, इसकी मुसलसल मुस्तकिल तरतीब बनाएँगे। अब बस मोटी मोटी चीज़ें मैं जिक्र कर देता हूँ। नंबर 6 अलामत जो मुनाफिकीन की है वो क्या है? सफाहत, जालिम होते हैं, इनके अंदर जुल्म करने की आदत होती है। ये अपनी जानों पर भी जुल्म करते हैं, ये अल्लाह के साथ भी जुल्म और ज़्यादती करते हैं अल्लाह की नाफरमानियाँ करके, ये अपनी आल औलाद की हक तलफियाँ करके भी जुल्म ज़्यादती करते हैं, ये जालिम होते हैं। तो जुल्म तो आप समझते हैं, इसकी कई किस्में हैं, उनको भी इंशाल्लाह जिक्र कर दिया जाएगा। नंबर 7 अलामत मुनाफिकीन की, अल्लाह ताला के अहकामात का मजाक उड़ाते हैं, अहकाम में इलाही का इस्तेहज़ा, अल्लाह ताला के हुक्मों का मजाक उड़ाते हैं। हम भी उड़ाते हैं ना मजाक, हमारे घर में से अगर कोई खातून पर्दा करना शुरू कर दे तो हम क्या कहते हैं, देखो पत्थर के ज़माने में चली गई। आजकल है कोई पर्दे का फैशन? आजकल कौन कबूल करेगा पर्दे में, भाई पर्दा नहीं करो, पर्दे के बगैर ही बेपर्दगी के आलम में। फिर ये अल्लाह के अहकामात का मजाक उड़ाया जा रहा है। हमारा बच्चा दाढ़ी रख ले, क्या कहते हैं कि बेटा दाढ़ी ना रखो, कोई रिश्ता नहीं मिलेगा, शादी के बाद रख लेना। ये क्या है, ये दबे अल्फाज में अपने अमल से क्या कर रहे हैं, अल्लाह के अहकामात का मजाक उड़ा रहे हैं। अल्लाह ने तो कहा कि शादी ब्याह में ऐसा करें खुशी गमी में, हम कहते हैं नहीं नहीं, माशरे को भी ठीक रखना है, लोगों को भी खुश रखना है, लोग क्या कहेंगे। सब हिंदुओं के रस्म व रिवाज पूरी कर कर क्या कर रहे होते हैं, अल्लाह ताला के अहकामात का मजाक उड़ा रहे होते हैं। तो ये है अल्लाह ताला के अहकामात का मजाक उड़ाना, ये मुनाफिकीन की अलामत है। ये क्या करते थे ईसाई और मुनाफिकीन, जब अल्लाह का हुक्म आता था तो कहा अच्छा ये हुक्म आ गया, नहीं नहीं ऐसे नहीं हो सकता, ये तो घटिया लोगों की बात है, ये तो कमज़र्फ़ और गरीबों के करने के काम है, हम सरदार हैं, हमारे करने के काम नहीं है, हमारे का रोज़ा रखना ये तो फ़कीरों का काम है। ये कहा करते थे मुनाफिकीन, रोज़ा रखना ये तो फ़कीरों का काम है, जिनके घर में दाने ना हो, खाने का ना हो, हम तो मालदार हैं, हम क्यों भूख बर्दाश्त करें। ऐसी ऐसी बेवकूफ़ाना बातें कर कर शरीयत के अहकाम का मजाक उड़ाया करते थे। तो अल्लाह ना करे हम भी कहीं ना कहीं किसी ना किसी दर्जे में कोई ऐसी बात तो नहीं कह जाते ज़ुबान से जिससे अल्लाह और उसके नबी के हुक्मों का मजाक उड़ाया जा रहा हो। अगर खुदा ना खास हम में से किसी में यह आदत है तो समझ लें यह निफाक की अलामत है, ये मुनाफिकों की खूबी हमारे अंदर आ चुकी है। नंबर 8 अलामत मुनाफिकीन की, ज़मीन में फितना और फसाद करते थे। ज़मीन में फितना फसाद का क्या मतलब, के लोगों को लड़वा देते थे, लोगों में कत्लो गारत गरी करवा देते थे, लोगों में दुश्मनियाँ पैदा करवा देते थे, अपनी एक हरकत की वजह से दो ख़ानदानों को तोड़वा देते थे। ये होता ज़मीन में फितना फसाद करना, लोगों को चैन सुकून से नहीं रहने देते थे। तो अल्लाह माफ़ फरमाए, हम भी करते हैं, अल्लाह ना करे मेरी आप सब के लिए बल्कि सब बच्चे बच्चियों के लिए दुआ है, अल्लाह ताला सब के बच्चों को सलामत रखे, सब की बच्चियों को सलामत रखे, अल्लाह सब बच्चे बच्चियों को बड़ी खुशहाली वाले घराने सुकून वाली ज़िंदगी नसीब फरमाए। लेकिन हम करते क्या हैं, अगर कोई हमारी बच्ची का रिश्ता ना ले जहाँ हम देना चाह रहे थे, फिर बस उनके साथ हमारी जंग शुरू है। हमने कहीं से बच्ची मांगी है और हमारे बच्चे को रिश्ता नहीं दिया, बस फिर हमारा और तुम्हारा ख़त्म, फिर जंग शुरू है। और फिर क्या करते हैं, ख़ानदानों को तोड़ते हैं, फिर क्या करते हैं, एक दूसरे के कान भरते हैं, फिर क्या करते हैं, एक दूसरे में रंजिशें जुदाइयाँ बदगुमानियाँ पैदा करते हैं, एक दूसरे के ऐब जाहिर करते हैं। ये क्या है, ये ज़मीन में फितना और फसाद बपा करना, इन्हीं से तो माशरा ख़राब होता है, इन्हीं से तो घर टूटते हैं, इन्हीं चीज़ों से तो सुकून ख़त्म हो जाता है। कि हम सिर्फ अपनी छोटी सी ख्वाहिश पूरे करने के लिए दूसरे लोगों के हंसते खेलते आंगन को आग लगा देते हैं, उजाड़ के रख देते हैं, उजाड़ के रख देते हैं। अभी सुबह मेरे पास एक नौजवान आया, एक नौजवान आया और अल्लाह माफ़ फरमाए, मैं क्या जिक्र करूँ, उसके दोस्त ने उसकी मनकूहा को डिट्रैक किया, वो कहीं पे निकाह करना चाहता था, दोस्त पर एतमाद किया और दोस्त ने उसको ब्रेन वॉश किया, उसकी जो होने वाली मनकूहा है, बीवी है, उसको ब्रेन वॉश किया और ग़लत फहमियाँ पैदा कर कर
उसके होने वाले खावन के बारे में उस लड़की के दिमाग में वसाविस और शकूक भर दिए। अब वो उससे नाराज़ हुई तो वो सारी रात सो नहीं सका, वो पागल हो रहा था। मेरे पास आया तो आप यकीन करें, वो मुझे तो पता चल गया कि इसका मामला क्या है, वो हस्पताल जाने की भी लायक नहीं रहा था। तो बड़ी बुरी इस तरह की सूरत हाल अल्लाह माफ़ फरमाए पैदा हो जाती हैं। अब ऐसे होने से होता क्या है, किसी इंसान की जान जा सकती है, एक घर का सुकून ख़राब हो जाता है, रिश्ते टूट जाते हैं और इज्जतें पामाल हो जाती हैं। तो हमारे लिए तो थोड़ा सा ये काम होता है, लेकिन अगलों की दुनिया बर्बाद हो जाती है। ये क्या होता है, ये ज़मीन में फितना फसाद करना, ये एक बहुत लंबा टॉपिक है। तो कोई भी ऐसा काम जिससे किसी के घर का सुकून उजड़ जाए, कोई भी ऐसा काम जिससे किसी के हंसते खेलते घर में आग लग जाए, जिससे किसी की दिल आज़ारी हो जाए, ये ज़मीन में फितना फसाद बपा करना है। और अल्लाह ताला क्या कह रहे कुरान करीम, अव्वल फितनतु अशद्दु मिनल कत्ल, कत्लो गारत गरी से ज़्यादा संगीन जुर्म है फितना पैदा करना, किसी को नुकसान पहुंचाने के लिए इतनी तगदो करना। तो ये मुनाफिकीन की अलामत है। नंबर दो अलामत क्या है, नंबर नौ, जहालत। मुनाफिकीन सीखते नहीं थे, ये हर ज़माने के मुनाफिकीन का हाल था कि उनको सिखाया जाता तो तब वो सीखते नहीं थे। नूह अलैहिस्सलाम ने कोशिश की कि अपनी कौम के लोगों को समझाएँ, अपनी कानों में उंगलियां डाल लेते थे, उंगलियां डाल लेते थे, आंखों पर हाथ रख लेते थे कि ना तो नूह को देख सकें और ना ही इसकी बातें हमारे कानों में पड़े। हमें सब पता है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दावत देने जाया करते तो भाग जाया करते थे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ रहे, इनकी बात हमारे कानों में ना पड़े। तो जाहिल थे, इल्म सीखने की कोशिश भी नहीं करते थे, जाहिल के जाहिल रहे। तो ये मुनाफिकीन की अलामत है, मुनाफिकीन की। अब अल्लाह माफ़ फरमाए, हम में से 99% लोग इस जहालत के मर्ज में मुबतला हैं, 99% लोग इसमें मुबतला हैं, जहालत में। और हम इल्म हासिल करने की कोशिश भी नहीं करते। तो जाहिल रहना यानी इल्म का ना सीखना, ये मुनाफिकीन की अलामत है। अब आपसे गुजारिश यहाँ पे मैं ये करूँगा कि हमें आप यकीन करें, अगर मैं यहाँ भरे मैं मस्जिद में रिजवान मस्जिद में सवाल किया मैंने कि बताएं सजदा सहव कब वाजिब होता है, सजदा सहव कब वाजिब होता है, तो 2-3% के अलावा किसी को नहीं पता था कि सजदा सहव कब वाजिब होता है, किसी को भी नहीं पता था। शायद आप में से भी बहुत सारों को ना पता हो सजदा सहव कब वाजिब होता है। हमें नहीं पता फ़राइज़ कितने हैं नमाज में, नमाज के अंदर वाजिबात कितने हैं, नमाज में सुन्नतें कितनी हैं। ये जहालत तो है कि हमने हर चीज़ सीख ली, अच्छे से अच्छे खाने बनाना सीख लिए, अच्छे से अच्छे चीज़ों को डेकोरेट करना सीख लिया, घर को संवारना सजाना सीख लिया, ऑक्सफोर्ड की डिक्शनरी याद कर ली, और तो और दवाइयों के सारे फार्मूले याद कर लिए, मैथ के सारे कुलिये हमें याद हैं, साइंस के हमें A to Z सब चीज़ों के बारे में पता चल गया, लेकिन हमें नहीं पता तो फ़राइज़ वाजिबात सुन्नतों का भी नहीं पता। हमें तो फ़र्ज़ की डेफिनेशन का नहीं पता कि फ़र्ज़ कहते किसे हैं, हमें तो ये नहीं पता होगा कि वाजिब कहते किसको हैं, हमें हराम और मकरूह तहरीमी में फ़र्क भी नहीं पता होगा। तो ये चीज़ें, इनको जहालत कहा जाता है। तो जहालत और जाहिल रहना, अल्लाह ताला कुरान करीम में ये मुनाफिकों की अलामत जिक्र कर रहे हैं कि जाहिल रहना मुनाफिकों का काम है। मुसलमान जाहिल नहीं रह सकता, मुसलमान जाहिल नहीं रह सकता, ये इल्म की प्यास में मारे मारे फिरता है, ये इल्म हासिल करने के लिए दूर दूर तक जाता है, ये इल्म की तड़प के अंदर बेचैन रहता है, इल्म जाकर सीखता है। तो ये एक अलामत मुनाफिकीन की बताई। नंबर 10 जो अलामत है, जलालत, गुमराह हो गए, के मुनाफिकीन को गुमराह करना आसान था, शैतान के बहकावे में जल्दी आ जाते हैं, शैतान के वरगलावे में जल्दी आ जाते हैं। तो अल्लाह ना करे अगर हम भी शैतान के बहकावे वरगलावे में जल्दी आ जाते हैं, तो समझ लेना चाहिए कि ये मुनाफिकीन की अलामत है जो हमारे अंदर पाई जा रही है। नंबर 11 अलामत जो सूरह बकरा में अल्लाह ताला ने जिक्र किया, वो तजब्जुब, वसवसों का, डाउट का शिकार रहते हैं। सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नबुव्वत का ऐलान किया तो मुनाफिकीन इस चीज़ का शिकार रह के, पता नहीं ऊँट किस करवट बैठता है, पता नहीं ये नबी मारा जाता है या ज़िंदा रहता है, पता नहीं
इसकी नबुव्वत का डंका आगे फैलता या यहीं पे इसकी नबुव्वत का डंका ख़त्म हो जाएगा। पता नहीं ये सच्चा है कि झूठा है। सच की अलामतें भी देखते थे फिर भी यकीन नहीं करते थे, मौजज़ात भी देखते थे फिर भी यकीन नहीं करते थे। यकीन क्यों नहीं करते थे? इस वजह से कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ देने वाले गरीब लोग हैं, बिलाल हबशी जैसे हैं, अबू ज़र गफारी जैसे लोग हैं, गरीब लोग मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ हैं, और मालदार लोग तो शुरू में हुजूर पर ईमान लेकर नहीं आए। तो उन्होंने देखा कि ये मालदार तो हमारी तरह के हैं, गरीब तो अपने चक्करों में ना इनके पास चले गए हों, तो तजब्ज़ुब का शिकार रहे, वहम वसवसे का शिकार रहे। तो तजब्ज़ुब, डाउटफुल होना दीन की बातों में, अल्लाह के हुक्मों में डाउटफुल होना, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्मों में डाउटफुल होना, ये मुनाफिकीन की अलामत है। हमें यकीन हो जाना चाहिए कि अल्लाह ने फरमा दिया तो ऐसे ही होगा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया तो ऐसे ही होगा। इन चीज़ों के अंदर ज़रा सा भी शक करना ये होता है तजब्ज़ुब, और ये निफाक की अलामत है। और बारहवीं अलामत क्या बताई अल्लाह ताला ने मुनाफिकीन की? कि ये अहले ईमान का मजाक उड़ाते थे, तमस्खुर करना, अहले ईमान का मजाक उड़ाना। हम भी उड़ाते हैं ना, हम भी ईमान वालों का मजाक उड़ाते हैं। जो लोग नेकी पर चलना शुरू हो जाएं, जो औरतें पर्दा करना शुरू कर दें, अपने देवरों से हाथ मिलाना बंद कर दें, ये हमारे केपीके का कल्चर है, वहाँ पर देवरों से कज़नों से औरतें हाथ मिलाती हैं, और वहाँ का अगर कोई औरत मिलाना बंद कर दे तो उसको तंग नज़र कहा जाता है। हालांकि ये ईमानी हुक्म है कि ना महरम के साथ हाथ ना मिलाया जाए, लेकिन वो फिर भी मिला रही हैं। तो उन जो नहीं मिलाती उनके साथ मजाक उड़ाया जाता है, तमस्खुर किया जाता है। हमारे यहाँ जो ख़वातीन शरीयत का पाबंदी इख्तियार करना शुरू कर दें उनका मजाक उड़ाया जाता है कि तुम अभी से दीनदार बन गई, इतनी उम्र से तुम्हारे में नेकियां आ गईं, तुमने रोज़े रखना और जनाब जो वो दीन पर चलना शुरू कर दिया, तो बुढ़ापे के काम है। बुढ़ापा किसने देखा? कल किसी ने भी नहीं देखी। ये कल जो हमारा जनाजा हुआ रिजवान मस्जिद में, मेरे बड़े अच्छे दोस्त हैं नासिर साहिब, इनका बेटा भी डॉक्टर है, तो आप यकीन करें ये बिल्कुल ठीक हो गए, करोना ने इनके ऊपर वार किए, बिल्कुल ठीक हो गए थे, तंदुरुस्त हो गए थे, सेहतमंद रिकवरी कर ली, डॉक्टर भी खुश हैं, घर वाले भी खुश हैं। और कल का जो दिन था, सुबह तक नाश्ता भी किया है, खाया पिया है, गपशप कर रहे हैं, अचानक सांस उखड़ गया, अचानक सांस बिगड़ा है, और दो घंटों के अंदर अंदर ऐसी सांस उखड़ी है कि फिर संभल कर नहीं दिए, और हाथों में अल्लाह ताला को जान दे दी। अब घर वाले खुश हो रहे थे, पहले घर वालों को यकीन था, डॉक्टरों ने कहा था कि बच नहीं पाएंगे, लेकिन अल्लाह ने मौजज़ा दिखा दिया, ठीक कर दिया, सही हो गए, और अब यकीन था कि अब ये मर नहीं पाएंगे, बच गए। अल्लाह ने अपने मुकर्रर वक़्त को पर मौत ले ली, तो किसी को नहीं पता ज़िंदगी की शाम कब हो जाए। इस उम्मीद और आस पर नेकियां करना ना छोड़ें कि कल कर लेंगे, बुढ़ापे में जाके नमाज़ें शुरू कर देंगे, बड़ी उम्र में जाके इबादतें करना शुरू कर देंगे। क्या गारंटी है कि बुढ़ापे तक जा भी सके कि ना जा सके? क्या गारंटी है कि बुढ़ापे में सेहत रहे ना रहे? क्या गारंटी है कि बुढ़ापे में जाकर इबादत करने की तौफीक मिले ना मिले? आज अगर अल्लाह ने दिल में ख्याल इबादत का पैदा कर दिया, तो अपने आज को कीमती बना ले, कल किसी ने भी नहीं देखी, कल किसी ने भी नहीं देखी है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के औलाद ने कल नहीं देखी थी। मेरे नबी ने अपनी तीन बेटियों को अपने हाथों से कब्र में उतारे, जवान बेटियां कब्र में उतार रहे हैं। मेरे नबी ने अपने तीन बेटों को बचपन में, बच्चे हैं, अपने हाथों से कब्र में उतार रहे हैं। हज़रत हुसैन की औलाद को नहीं देखते, जवान हैं और अपने सारे बच्चे बच्चे बचपन हैं उनका, उनको अपने कब्र के अंदर उतार दिया गया, तो कल किसी ने भी नहीं देखी। तो कल की आस लगाकर आज अमल करना ना छोड़ें। ये और इसकी वजह से मैं जो बात जिक्र कर रहा था कि अहले ईमान का मजाक उड़ाया जाता है, बच्चे दाढ़ी रख लें ख़ानदान में, उसको ताने दिए जाते हैं। मेरे पास कितने बच्चे आते हैं कि मुफ्ती साहब घर के ख़ानदान के रिश्तेदार ताने दे दे के दाढ़ी कटवा दी मैंने, कहते हैं कि तुम्हें रिश्ता नहीं मिलेगा, वो कहते हैं कि तुम्हें कोई अच्छी नौकरी नहीं मिलेगी, वो कहते हैं कि तुम्हारा सोसाइटी के अंदर मजाक उड़ाया जाएगा। तो ये इस तरह करना, इस तरह का बिहेव करना, ये मुनाफिकीन की अलामत है। तो ये 12 अलामतें मैंने ज़िक्र की हैं, मैं एक दफ़ा दोहरा भी देता हूँ, अल्लाह ना करे, अल्लाह ना करे,
अगर हम में से इसमें से कोई अलामत और ये बदखूबी पाई जा रही है तो मैं भी नियत करता हूँ, आप भी नियत करें कि इंशाल्लाह इस बुरी आदत से अपनी जान छोड़ाएंगे और इंशाल्लाह छोड़ने की पूरी कोशिश करें। वो 12 क्या खूबियाँ मैं बता देता हूँ फिर। नंबर 1 झूठ बोलना, नंबर 2 धोखा देना, नंबर 3 समझ बूझ ना रखना, नंबर 4 दिली कलबी बीमारियां जिनमें हसद है, तकबूर है, किन्ना बुग्ज़ है, हिर्स और लालच है, नंबर 5 मकर फरेब से काम लेना, नंबर 6 जुल्म और ज्यादती करना, नंबर 7 अल्लाह ताला के अहकामात का मजाक उड़ाना, नंबर 8 ज़मीन में फितना और फसाद करना, लोगों का सुकून उजाड़ देना, नंबर 9 जाहिल का जाहिल रहना, इल्म हासिल करने की कोशिश ना करना, नंबर 10 गुमराह हो जाना, नंबर 11 तजब्जुब वसवसों का डाउटफुल का शिकार रहना, और नंबर 12 ईमान वालों का मजाक उड़ाना, उनके साथ ठट्ठा करना। ये 12 अलामतें निफाक की हैं जो अल्लाह ताला ने पहले पारा में मुनाफिकीन के अंदर जिक्र फरमाई हैं। फिर अल्लाह ताला ने आदम व इबलीस अलैहिस्सलाम का किस्सा ज़िक्र किया कि कैसे अल्लाह ताला ने आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत की सरदारी दी थी और हज़रत अम्मा हव्वा को उनका साथी बनाकर पैदा किया और फिर वो शैतान के वरगलावे में आकर ज़मीन पर उतार दिए गए और अल्लाह ताला ने उसी दिन से खैर और शर का मार्का जारी कर दिया। जहाँ जहाँ खैर होगी वहाँ शर भी साथ साथ चलेगा। ये हमारे मरने तक हमारी जान नहीं छूट सकती। जब जब हम नेकी का ख्याल दिल में लाएंगे, नेकी के रास्ते पर चलेंगे, तब तब शैतान अपने शतुंगड़ों की फौज लाकर हमारे रास्ते में रुकावट डालेगा। कभी इंसानी शक्ल में शैतान आएंगे, कभी वसवसों की शक्ल में शैतान आएगा। ये अंबिया को नहीं छोड़ते हैं तो मैं और आप कहाँ हैं कि ये हमारी जान छोड़ दें? तो ये तो हमें मरते दम तक जान नहीं छूट सकती। तो अल्लाह ताला ने इस वाक़े में बड़ी चीज़ें जिक्र कर दी हैं, मैं इंशाल्लाह कुछ इशारे कर दूंगा। फिर आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने ज़मीन में अपना खलीफा बनाया है, खलीफा बनाकर चुन लिया है। फिर आगे अल्लाह ताला ने यहूद का ज़िक्र किया है, यहूदियों का ज़िक्र किया है और यहूदियों पर होने वाले इनामात का ज़िक्र किया। आप ये इनामात सुन के हैरान रह जाएंगे, इतने इनामात मुसलमानों पर भी नहीं किए गए। और ये यहूद अल्लाह ताला की लाडली कौम थी, जिसको कहते हैं ना कि ये हमारा लाडला बच्चा है, तो ये यहूद अल्लाह ताला की लाडली कौम थी। अल्लाह ताला ने इन लोगों को बिठा कर खिलाया है, लेकिन जब इन्होंने नाफरमानियाँ किए हैं, अल्लाह को नाराज़ किया है, तो अल्लाह ताला ने इनके ऊपर लानत फटकार भेजी, इन्हीं लोगों को बंदर और खिंजीर बना दिया और इनकी नस्लों को क़्यामत तक के लिए अजाब का सबब। और इनके ऊपर अल्लाह ने कहा गैरिल मग़दूब अलैहिम वलद्दाल, ये वो लोग हैं जिनके ऊपर मेरा गज़ब नाजिल हो चुका, ये मेरे गज़ब से निकल नहीं सकते। उलाइका अलैहिम लानतुल्लाहि वल मलाइकति वन्नासि अजमईन, अल्लाह कह रही है वो लोग हैं जिनके ऊपर मेरी भी लानत, फरिश्तों की भी लानत और कुल कायनात के इंसानों की लानत है। तो इससे क्या पता चल रहा है कि अल्लाह ने जो हमें नेमतें दी हैं, इन नेमतों पर शुक्र बजा लाना चाहिए, ना शुक्री करनी चाहिए। अगर खुदा ना खास्ता नाशुक्री करना शुरू हो गए, तो अल्लाह को हमारी कोई परवाह नहीं है। अल्लाह को तो अपने लाडलों की परवाह नहीं हुई, अल्लाह बेनियाज है, अल्लाह को किसी की ज़रूरत नहीं है। तो इस वहम में आकर, इस गुमान में आकर के कोई बात नहीं, अल्लाह देखी जाएगी, अल्लाह खैर करेंगे, और अल्लाह के नाफरमानियाँ करते रहें, अल्लाह को नाराज़ करते रहें, तो ये यहूदियों की आदत है। यहूदियों की, यहूदी कहा करते थे हम अल्लाह के लाडल हैं, जो चाहे मर्जी करें, अल्लाह ने हमें कुछ नहीं कहना। सज़ा देंगे तो बस 40 दिन देंगे, जितने दिनों में हमारे बड़ों ने ये जाकर बछड़े की इबादत की है तो इतने दिन काफ़ी हैं, बाकी हम अल्लाह के लाडली कौम, हमें कुछ नहीं होता। लेकिन अल्लाह ने उनकी किसी की नहीं सुनी और अल्लाह ताला ने उनको गज़ब के अंदर मुब्तला कर दिया, उनके लोगों को बंदर खिंजीर बना दिया। तो ये चीज़ें जहन में रखने के, अभी इनामात सुने क्या क्या इनामात किए थे। अल्लाह ताला ने सबसे ज़्यादा अंबिया यहूदियों में पैदा किए, बनी इसराइल में 4000 अंबिया पैदा किए हैं, तकरीबन बड़े बड़े 4000 अंबिया यहूदियों के अंदर आए बनी इसराइल में। एक आलाम और एक बड़ी अल्लाह ताला ने नेमत क्या दी, दुनियावी खुशहाली अता की। उनको दुनिया का कोई गम था ही कोई नहीं, कोई गम नहीं था।
दुनियावी खुशहाली अता की। बच्चे पैदा होते, बच्चों के कपड़ों की फिक्र नहीं थी, कपड़े लेकर पैदा होते थे। जैसे जैसे बच्चे बढ़ते थे, कपड़े भी बढ़ते जाते थे। अब है दुनिया में कोई ऐसा हमें तो बच्चों की सलाहियाँ पूरी करना मुश्किल हो जाती हैं। तो यहाँ अल्लाह ताला बच्चे भी दे रहे हैं, कपड़े भी साथ दे रहे हैं, और कपड़े भी वक्त के साथ साथ बढ़ रहे हैं। इतने मज़े करवाए थे, और फिर तौहीद का अकीदा दिया, और एक बड़ी नेमत क्या कि फिरौन के मजालिम से निजात दी, यानी इनके दुश्मन फिरौन को गर्क कर दिया और इनको निजात दी, और फिर इनको हुक्म दिया हिजरत का, है ना। और इन लोगों पर जो जुल्म ढाने वाले ये किबती थे, किबती फिरौन की कौम के लोग थे, उन लोगों को भी गर्क कर दिया कि ये बनी इसराइल वाले मेरे लाडले बंदे हैं, इनको तंग करने वाला भी कोई ज़मीन पर बाकी ना रहे। और फिर शहराए सीना में ये बग़ैर किसी साजो सामान के गए हैं, तो अल्लाह ताला ने नमकीन मीठे का इंतज़ाम भी कर दिया। बटेर उतारे हैं, बटेर भुने बनाए बटेरे आते थे, खा लिया करते थे। और जनाब ये मन, मन बोलते मीठी चीज़ को, दरख्तों के ऊपर शीरा लटका होता था शहद की तरह का, और तुरंजबीन की शक्ल के अंदर ये मेवा जात आया करते थे, जिनको झाड़ कर खा लिया करते थे। और फिर 12 नल मूसा अलैहिस्सलाम ने पत्थर पर छड़ी मारी है, तो पत्थर से 12 चश्मे फूट गए। वो पत्थर जहाँ लेकर जाते थे और वहीं से 12 वो चश्मे, गोया के 12 टूंटियाँ थी, 12 टूंटियाँ अल्लाह ने एक पत्थर में लगा दी। और 12 कबीले थे, हर कबीले वाला अपनी अपनी टूंटी चलाकर पानी ले लेता था, भर लेता था और उससे इस्तेमाल करता था। उस ज़माने में पानी लेके जाने के लिए, भरने के लिए मीलों मील का सफ़र करना पड़ता था। पानी ऐसे नहीं मिलता था जैसे हमारे यहाँ है, यानी हमारे यहाँ तो पानी के मज़े हैं। हरम में आप अगर जाते, पहले हज हाजियों को वज़ू करने के लिए पानी नहीं मिलता था, तो नहरें भी नहीं होती थी इतनी, दरियाओं का पानी कड़वा होता था, समुद्रों का पानी कड़वा होता था। तो अल्लाह ताला ने इनके कितने मज़े करवाए कि इनके घर में टूंटियाँ लगा दी। मूसा अलैहिस्सलाम का जो पत्थर था वो उस पर लाठी मारते, 12 टूंटियाँ, 12 चश्मे फूटना शुरू हो जाते, और इनके 12 कबीले थे, हर कबीले वाला अपने अपने चश्मे से पानी भर लिया करता था। इतने मज़े, और देखिए कितने मज़े किए। लेकिन इन्होंने क्या किया बदबख्तों ने, ये आहिस्ता आहिस्ता नाफरमानी के अंदर मुब्तला हो गए। ये आम तौर पर ऐसे ही होता है, जब अल्लाह बहुत सहूलतें दे ना, बहुत आयाशियाँ दे, तो इंसान फिर अल्लाह को भूलकर वो बुराई की तरफ लग जाता है। अल्लाह बहुत पैसा दे तो हम क्या करते हैं, पैसों को हराम में उड़ाते हैं, पैसे को मिट्टी गारे पे लगाते हैं। बहुत पैसा दे दे जब शादी हो, तो शादी में फिर हराम कामों का इर्तिकाब करते, हर किस्म के रस्म और रिवाज पूरी करते हैं। जिसके पास पैसा थोड़ा, वो थोड़ी रस्म और रिवाज पूरी करता है। जिसके पास पैसा ज़्यादा, वो शादी ब्याह पर करोड़ों रुपये खर्च कर देता है। पैसा ज़्यादा होना क्या करते हैं, कपड़ों के ऊपर लाखों करोड़ों रुपए लगा, 20-20 लाख का, 2-2 लाख का। ये हमारे गली मोहल्ले में एक दुल्हन का सूट लाख लाख, 2-2, 5-5 लाख का बनाया जाता है। क्या जवाब देंगे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, क्या जवाब देंगे हम सहाबियात को। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा की जो कुर्ती थी ना, कुर्ती जिसमें वो रुख्सत होकर आई थी, फरमाती हैं मेरी एक कुर्ती में मदीना मुनव्वरा की 50 बच्चियों की रुख्सती हो गई थी, एक कुर्ती में। वो पैसा खलके खुदा पे लगाया करते थे, हम पैसा अपनी ख्वाहिशात हराम चीज़ों पर लगाते हैं, ये फ़र्क होता है। तो यही चीज़ें आज हम करते जा रहे हैं। तो हमारे पास थोड़ा पैसा आ जाए, हम मिट्टी गारे पर, छोटी सोसाइटी से बड़ी सोसाइटी पर। हालांकि याद रखें, अल्लाह ताला को सबसे ज़्यादा नापसंदीदा पैसा वो है जो मिट्टी गारे पर लगाया जाए। एक आदमी झोंपड़ी भी बनाता है तो उसको क़यामत के दिन उसका हिसाब देना पड़ेगा। और जो मोहल्लात बना लेते हैं, जो छोटी सोसाइटी से बड़ी सोसाइटियों में जाने का ख्वाब देखते रहते हैं, तो वो क्या हिसाब देंगे। जिसके पास जितनी नेमतें हैं ना, उसका हिसाब बड़ा मुश्किल होगा। जिसके पास थोड़ा है, हिसाब इतना आसान होगा। हिसाब की बात याद आई, मैं आपको एक मिसाल सुनाता हूँ और फिर बताता हूँ कि सुलेमान अलैहिस्सलाम नबी हैं, नबी नबी, अल्लाह के चहेते लाडले बादशाह दी, लेकिन अल्लाह ताला ने दौलत रज के दी, सारी दुनिया का बादशाह बना दिया, बहुत ज़्यादा दौलत दे दी।
और यही वजह है कि जब सुलेमान के पास दौलत इतनी आई तो रिवायात में आता है कि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम हिसाब किताब में लगेंगे तो बाकी अंबिया से 500 साल के बाद जन्नत में जाएंगे, 500 साल के बाद जन्नत में जाएंगे। एक उस्ताद अपने शागिर्द को ये मिसाल दे के समझाता था कि भाई जिसके पास थोड़ा है और गुजारा हो जाए वो इतनी आफियत मज़े में है, जिसके पास ज़्यादा है और वो अयाशियों में लगाता वो उतना परेशानियों में है, वो उतना तकलीफ़ों में है। बच्चों को ये बात समझ नहीं आती थी। एक दिन उस्ताद ने प्रैक्टिकली करके दिखाया, उस्ताद ने एक बच्चे को दिया 1 रुपया, एक को दिए 2 रुपये, एक को दिए 5 रुपये, एक को 10, एक को 50 और एक को 100, और कहा ये पैसे लेकर जाओ, खाओ पियो, खर्च करो, खर्च करके फिर मेरे पास आओ। जिसके पास 1 रुपया था वो तो बेचारा गया चीज़ ली, जल्दी से खा गया, जल्दी फारिग हो गया। जिसके पास 2 रुपये तो उसने 2 चीज़ें ली, वो 2 चीज़ें खा के ज़रा देर में फारिग हुआ। जिसके पास 5 रुपये तो उसने 5 चीज़ें ली, उसको ज़रा और देर लगी। 10 वाले को और देर लगी, 50 रुपये वाले को खर्च करने में और देर लगी, 100 वाले ने काफ़ी देर लगा दी। अब जब वापस आए तो उस्ताद ने क्या किया, उस्ताद ने तंदूर जलाया। गर्मियों के दिन थे और तंदूर की आग बाहर निकलने लगी, वो भभके मारने लगा और तंदूर की लिपटें जब बाहर निकली हैं ना तो अब आग जोश मार रही है, गर्मी और बढ़ गई। तो उस्ताद ने अब 1 रुपये वाले को तंदूर पे खड़ा किया और कहा ये तुम्हारी जगह है, यहाँ खड़ा होकर मुझे अपने 1 रुपये का हिसाब दो। वो उसने 2 सेकंड में हिसाब दे दिया, उस्ताद जी मैंने ये चीज़ खाई थी, जान छूट गई। अब 2 रुपये वाले को बुलाया, उसको बताने में ज़रा देर लगी, इतनी देर लगी कि गर्मी से उसके पसीने छूट गए। अब ये 50 और 100 रुपये वाला देख के रोने लगा, ये समझ गया कि हाँ वो जो 2 रुपये वाला था उसको गर्मी की शिद्दत बर्दाश्त नहीं हो पा रही और अपने 2 रुपये का हिसाब नहीं दे पा रहा, मैं 100 रुपये का हिसाब यहाँ खड़ा होके कैसे दूंगा, ऐन मुमकिन है कि मैं तंदूर में ना गिर जाऊँ, तंदूर में जल के भस्म ना हो जाऊँ। तो बिल्कुल यही लोगों के साथ हशर के मैदान में होना है, अपने गुनाहों की बकदर पसीने में डूबे होंगे। जिनको अल्लाह ने थोड़ा दिया जल्दी जान छूट जाएगी, जिनको अल्लाह ने ज़्यादा दिया ओ बड़ी सख्तियों में आएंगे, बड़ी पकड़ों के अंदर आ जाएंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिन लोगों को अल्लाह ने दुनिया के अंदर आजमाइश में डाल दिया है, अल्लाह ताला ने हर इंसान का एक जन्नत में ठिकाना बनाया है, एक जहन्नम में ठिकाना बनाया है। जो लोग दुनिया के अंदर गमों में रहते हैं, परेशानियों में रहते हैं, आजमाइशों में रहते हैं, लेकिन अल्लाह को नहीं भूलते, अल्लाह को हर वक्त याद रखते हैं, तो मेरे नबी ने फरमाया ये जो दुनिया के अंदर परेशानियों में रहे हशर के मैदान में अल्लाह ताला इनको जन्नत के गोता लगवाएंगे, फरिश्तों से कहेंगे जाओ इन्हें जन्नत के गोता लगवा कर लाओ, फरिश्ते गोता लगवाएंगे। अब वो जब अल्लाह के सामने खड़ा होगा तो अल्लाह पूछेंगे हाँ भाई तुमने दुनिया में कोई परेशानी कोई गम देखा है, तो वो आदमी कहेगा या अल्लाह वो मैंने दुनिया में कभी कोई परेशानी नहीं देखी, मैं तो बड़े मज़े में रहा। यानी जन्नत का एक गोता उसको दुनिया के सारे गम भुला देगा, जन्नत का एक गोता दुनिया के सारे गमों को भुला देने के लिए काफ़ी है। और फिर मेरे नबी ने फरमाया कि फिर वहाँ पर लोग तमन्ना करेंगे काश के दुनिया के अंदर मेरे जिस्म को कैंचियों से काट दिया जाता, काश के मेरे जिस्म के टुकड़े टुकड़े कर दिए जाते और आज जो अल्लाह देने वाले हैं मुझे आज आता कर देते, लेकिन वहाँ जो कुछ दुनिया में इंसान बोएगा वहाँ पर काट लेगा। और जिस इंसान ने दुनिया में कोई गम नहीं देखा, कोई गम नहीं देखा, हमेशा खुशहाल रहा, हमेशा मज़े में रहा, हमेशा आयाशी में रहा, तो अल्लाह क्या करेंगे उसको जहन्नम के गोता लगवाया जाएगा। जहन्नम का गोता लगाने के बाद अल्लाह के हुजूर खड़ा किया जाएगा, अल्लाह ताला पूछेंगे हाँ भाई तूने दुनिया में कोई खुशी देखी है कोई मज़ा किया है, तो वो कह गए अल्लाह मैं तो सारी ज़िंदगी परेशान रहा, मैंने दुनिया में कोई खुशी नहीं देखी, कोई खुशी का लम्हा मेरी ज़िंदगी में नहीं आया। यानी जहन्नम का एक गोता दुनिया के सारे गम भुला देगा, जहन्नम का एक गोता दुनिया की सारी खुशियां भुला देगा, सारी खुशियां भुला देगा। तो मैं आपसे गुजारिश करता हूँ अल्लाह ने हमें जिस हाल में रखा है ये इम्तिहान दे रहे हैं हम। देखें हमारे बच्चे जाते हैं ना पेपर देने, आर्ट्स वाले हैं साइंस वाले हैं
तो जो साइंस पढ़ने होते हैं ना वो ज़्यादा मेहनत करते हैं, उनको दिन भी जागना पड़ता है, रातों को भी जागना पड़ता है, खाना पीना भी छूट जाता है, वो तकरीबात भी छोड़नी पड़ती हैं, शॉपिंग पे भी नहीं जा पाते, शादियां भी छोड़नी पड़ती है, गमियों पर भी नहीं जा पाते। और जो आर्ट्स वाले पेपर वाले हैं वो मज़े करते हैं, उनको पता बहुत आसान सा है, मैं इंजॉय करूँ, पेपर के दिनों में तैयारी करके पेपर दूँगा। यही हमारा हाल है, जो जितनी और अच्छा, अब साइंस का पेपर देने वाला जब पास होगा तो उसको बड़ी डिग्री मिलती है, आला नौकरी मिलती है, क्यों? उसने मुशक्क़त ज़्यादा बर्दाश्त की है, उसने मेहनत ज़्यादा की है। और आर्ट्स वालों को कितनी की जॉब मिलती है? 20,000, 25,000, तीर मारेगा 30,000 की, क्यों? उसने मुशक्क़त थोड़ी बर्दाश्त की होती है। तो बिल्कुल हम दुनिया के अंदर इम्तिहान में, जो ज़्यादा सख्तियों में है, ज़्यादा आजमाइशों में है, वो गोया के साइंस के पेपर दे रहा है। अगर अपने उस पेपरों में कामयाब हो गया तो अल्लाह फिर इतना अच्छा रिज़ल्ट निकालेंगे, अल्लाह इतने मज़े करवाएगा औरतों के कुर्बानियाँ देने वाली औरतों का हशर अल्लाह ताला हज़रत फ़ातिमा के साथ करेंगे, हज़रत फ़ातिमा उनके इस्तकबाल करेंगी, मुशक्क़तें उठाकर दीन पर चढ़ने वाली ख़वातीन का इस्तकबाल हज़रत आयशा करेंगी, मुशक्क़तें उठाकर आजमाइशों के अंदर रहकर दीन पर चढ़ने वाली औरतों का इस्तकबाल हज़रत खदीजा करेंगी, अल्लाह ताला सहाबियात के साथ हशर फरमाएंगे। और जिन्होंने अल्लाह ने नेमतें दीं और आर्ट्स के पेपर वो पास भी ना कर सके तो फिर बड़े मसाइल में होंगे, बड़ी परेशानियों के अंदर होंगे। तो हम देख लें अल्लाह ताला ने हमें कैसा सा रखा है। तो बहरहाल बातें तो टाइम थोड़ा रह गया, बातें काफ़ी सारी रह गई हैं। तो अब ये उनकी नेमतें थी, लेकिन इन लोगों ने क्या किया? अब ये सुन लें कि इन लोगों ने अल्लाह के साथ किया क्या है, अल्लाह ताला की नाशुक्री नाफरमानी कैसे की। नेमतें मैंने बता दी ना कि पानी के इनके ऊपर बरसात थी और ऊपर बादल आ जाते थे साया, गर्मी होती नहीं थी इनके यहाँ, हमेशा खुदाई एयर कंडीशन चला करते थे। ये जहाँ जहाँ जाते दो दो की टोली में होते या सौ सौ की टोली में, ऊपर बादल साया कर देता था और बादलों से ठंडी हवाएं आया करती थी। इतनी नेमतें अल्लाह ने किसी को नहीं दी हैं। अब क्या क्या नेमतें मैं फिर बताता हूँ, पीने का पानी दिया और जनाब एयर कंडीशन चला दिए, तीतर बटेर उतारे और मीठी चीज़ें उतार दी हैं, और इनके जालिम थे उनको ख़त्म कर दिया, इनके ऊपर जुल्म ज़्यादती करने वालों को डबो दिया, और 4,000 अंबिया इनके अंदर पैदा किए, इन पर बीमारियाँ नहीं आती थी, बीमार नहीं होते थे, ये लाडली कौम थी। लेकिन इन नेमतों का इन्होंने क्या नतीजा दिया अल्लाह ताला को, इन्होंने क्या किया? अब वो सुने इन्होंने क्या किया। इन्होंने हक़ को छुपाना शुरू कर दिया, हक़ छुपाया। हम भी हक छुपाते हैं ना, हमें पता होता कि ये सच है, हमारी बच्ची बच्चे के अंदर ये ऐब है, लेकिन फिर भी हम अगले को धोखे में रखते हैं। ये भी अंबिया के बारे में हक़ छुपाया करते थे, पता था कि ये अल्लाह के नबी हैं, लेकिन लोगों को बताते नहीं थे, लोगों से छुपा लिया, हक़ छुपाते थे। और इन्होंने क्या किया, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत का इनकार किया। और इन्होंने क्या किया, अल्लाह की इबादत छोड़कर आर्टिफिशियल बछड़े की पूजा करना शुरू कर, ऐसे बदबخت निकले, कुल कायनात के रब को छोड़कर सामरी ने बछड़ा क्या बनाया, बछड़े को खूबसूरत देखकर उसकी पूजा करना शुरू कर दी। अल्लाह माफ़ फरमाए, हम भी ऐसे करते हैं, हमें क्या अच्छी इमारतें बिल्डिंगें नज़र आती हैं, अच्छी कब्रें नज़र आती हैं, हम पूजा पाठ शुरू कर देते हैं, अच्छी इमारतें नज़र आती हैं, हम अपना ईमान ख़राब कर बैठते हैं। और इन लोगों ने क्या किया, अंबिया को कत्ल करना शुरू किया, जो नबी इनको समझाया करता था उस नबी को कत्ल कर दिया करते थे। एक एक दिन में यहूदियों ने 70 अंबिया को कत्ल किया है, 70 अंबिया। और किस तरह, आपको अजीब बात बताऊं, एक आदमी ने अपनी बेटी से निकाह करना चाहा, वक्त के नबी को पता चला कि एक बाप अपनी बेटी से निकाह करने जा रहा है, तो वक्त के नबी आए और आकर कहने लगे, माजा तफल, क्या कर रहे हो, अला तखाफ मिन अल्लाह, अल्लाह से डरते नहीं हो कि अल्लाह ताला ने बाप का बेटी से निकाह हराम करार दिया है, तुम्हें खौफ नहीं आता? वो आदमी कहने लगा, अच्छा आप रुकें, यहाँ पर ठहरें, अंदर गया और तलवार लाकर नबी की गर्दन को काट दिया, ये कहते हुए कि तुम मुझे मेरी ख्वाहिश पूरी करने से रोकते हो, तुम्हारा अंजाम यही है, कत्ल है। ऐसी बातों पर नबियों को कत्ल कर दिया करते थे, अल्लाह माफ़ फरमाए। तो इतनी अल्लाह ने मज़े करवाए इनको और ये करना शुरू कर दिए। और क्या करते थे, नाफरमानी, बार बार अहद तोड़ते थे,
वादा करके फिर मुकर जाते थे, कहा करते थे ईमान लेकर आएंगे ये काम करेंगे, फिर तोड़ देते थे। और क्या करते थे, उनके दिल सख्त हो गए। और क्या किया, उन्होंने कुरान करीम के अंदर तहरीफ करना शुरू कर दी। और क्या किया, बुग्ज़ और हसद की बीमारी में मुबतला हो गए। बुग्ज़ और हसद की बीमारी में माफ़ कर कर भी दिल में कीना रखते थे। किसी के पास नेमत होती उससे जलते थे, कुड़ते थे, इसके पास ये क्यों आ गई, इसका रिश्ता अच्छी जगह पे क्यों हो गया, इसकी बच्चा बच्चे जॉब पर क्यों लग गए, इनकी पोजीशनें क्यों आ गई, इनको अच्छा ससुराल क्यों मिल गया, इनको अच्छा घराना क्यों मिल गया, इनका घर अच्छा क्यों तामीर हो गया, इनको अच्छी सोसाइटी क्यों मिल गई, इनका कारोबार क्यों चमकने लगा, इनके इज्जत क्यों होने लगी। ये होता है हसद। ये ख्याल जब दिल में आ जाए कि ये हमें क्यों नहीं मिला, इनको क्यों मिल गया, तो ये बीमारी है जिसके अंदर यहूद मुबतला हुए। और क्या करने लगे, दुनिया की ज़िंदगी में हद से ज़्यादा मुबालगा, इबादत को कम कर दिया, कमाई के धंधे में निकल गए। अल्लाह ताला ने इनका दिन तय किया था हफ्ते का, कि हफ्ते का दिन फारिग करके इबादत करनी है, सारा दिन फारिग करके इबादत करो। अब इन बदबख्तों ने हफ्ते के दिन अपनी दुकानें काम काज तो बंद कर दिए, लेकिन हीले बहाने करने लगे, गोया कि आप कह रहे, गोया के वैसे मैं मजाकन कह रहा हूँ, ऑनलाइन काम करना शुरू कर, ऑनलाइन काम जायज़ है, मैं वैसे कह रहा हूँ कि हमें कुछ और नहीं मिला, चलो यही सही। तो उन्होंने क्या किया, उन्होंने ये किया कि हफ्ते के दिन अल्लाह ताला की तरफ से कुदरत, अल्लाह ने वो दिन बनाया था इबादत का, और ये थे शिकारी, मछली का शिकार करके अपनी खुराक का बंदोबस्त किया करते थे। सारे हफ्ते मछलियां नहीं आती थी, हफ्ते के दिन अल्लाह दरिया में मछलियां छोड़ देता, वो फुदक फुदक के उछल उछल के बाहर आती थी। अब इनकी राल टपकने लगती मछलियां देख के। इन्होंने क्या किया कि एक तो अल्लाह की पाबंदी का ख्याल भी हो जाएगा, दूसरा इन्होंने मछलियाँ पकड़ी नहीं बल्कि गड़े खोद दिए, करीब करीब गड़े बना दिए, ये सोच करके मछलियाँ गड़ों के अंदर आ जाएंगी, हफ्ते का दिन गुजारेंगे, इतवार को पकड़ लिया करेंगे। तो इन्होंने अल्लाह को भी धोखा देने की कोशिश की, अल्लाह ताला के साथ भी धोखेदही से काम लिया। कैसे कि वो हीला बहाना शुरू कर दिया, और हीले से हफ्ते को मछलियाँ नहीं पकड़ी, लेकिन हफ्ते वाले दिन इन्होंने वो इबादत का वक़्त ज़ाया करके, इबादत के वक़्त में से वक्त निकाल के गड़े खोदते और मछलियों का पानी का रुख गड़ों में कर देते, इतवार को पकड़ लिया करते थे। तो अल्लाह ताला ने इस बहाने और हीलों की पादाश में क्या सज़ा दी कि इनके बूढ़ों को बना दिया खिंजीर और इनके जवानों को बना दिया बंदर, और तीन दिन तक ये चिंगाड़े मारते रहे। तीन दिन के बाद अल्लाह ताला ने इन सब को दुनिया से मिटा दिया। तो अल्लाह ताला इबादत के वक़्त में कोई और काम बर्दाश्त नहीं करते, तो अल्लाह माफ़ फरमाए। हम भी ये कर रहे होते हैं ना, रमज़ान आता हम कहते नहीं रमज़ान इबादत का वक्त है, हम कहते नहीं हमारे और काम है। सहरी अफ्तारी दुआओं का वक्त है, हम अपनी सहरी औरतें बेचारी वो सहरी गुजारने में लगा देती हैं, आला किस्म के खाने और ये पकवान भी वो पकवान भी। अफ्तारी का वक़्त दुआओं की कबूलियत का है, लेकिन हमारी बदबख्ती कि हमने अफ्तारी के वक़्त में चूल्हे पे और अपने किचन में लगा देते हैं, इबादत का वक़्त ज़ाया कर देते हैं। अल्लाह से जो मांगने लेने का वक्त है, वो वक़्त हम अपने घर वालों के बहलावे फिसलावे में आकर ज़ाया कर देते हैं। तो इसकी तरतीब और तरीके से बनाए, वो इंशाल्लाह मैं फिर जिक्र करूँगा इसके साथ आप कैसे तरतीब बनाएँ। और इन लोगों ने क्या किया, ये ब्लैक मैजिक में लगे, काले जादू में, ये अपने दुश्मनों पर काला जादू करवाना शुरू कर दिया। और क्या किया, ये जादू कहानत में आकर मियाँ बीवी के रिश्ते में दराड़ डलवाना शुरू कर दी। औरतों ने मर्दों के रिश्ते में, मर्दों ने औरतों के रिश्तों में, दुश्मनों ने अपने साथ दुश्मनों के रिश्ते में, बहुत जादूगरी का दौर दौरा था कि अपनी ख्वाहिशात को पूरा करने के लिए, अपने फवाइद के लिए दूसरों पर जादू करवा के उनके घरों को उजाड़ देते थे। तो अल्लाह ताला ने इनकी इन हरकतों की वजह से इनके ऊपर लानत की। अल्लाह माफ़ फरमा, हमारे यहाँ भी कितने लोग जादू करवाते हैं, अब वो मेरे पास कितने लोग आ रहे होते हैं, वो बहुएँ अपने सासों की शिकायत लेकर, सास बहुओं की शिकायत लेकर, कभी कोई बेटा बाप का, बाप बेटे की शिकायत लेकर, और अल्लाह माफ़ फरमाए एक दूसरे के ऊपर जादू करवाने के बारे में भी सोचते रहते हैं। तो इस तरह से ये चीज़ें जो हैं वो यहूदियों की अलामतें हैं, और ये वो काम है जिनसे अल्लाह नाराज़ होता है, जिनसे अल्लाह नाराज़ हो जाता है। तो बहरहाल ये मैंने आपको ज़िक्र किया कि यहूदियों पर अल्लाह ताला ने ये बहुत सारे इनामात किए थे,
इनामात की भरमार की, लेकिन यहूदियों ने बदले में क्या किया, एक दफ़ा फिर दोहरा देता हूँ, उन्होंने हक को छुपाया, आप अलैहिस्सलाम की नबूवत का इनकार किया, बछड़े को अपना माबूद बना लिया। ये सहराए सीना में बेसब्री और तमा लालच का इजहार करने लगे, और अल्लाह ताला ने कहा था शहर में दाखिल हो, आजिज़ बन के तकब्बुर बन के वहाँ दाखिल हुए, अम्बिया को नाहक कत्ल करने लगे, शहीद करने लगे, बार बार अपने वादों को तोड़ देते थे, दिल इनके सख्त हो चुके थे, दिलों में कीना और बुग्ज़ भर चुका था, दुनियावी ज़िंदगी में हद से ज़्यादा बढ़कर ऐशो इशरत में लग गए, और जनाब जादूगरी का काम शुरू कर दिया, जादू करवा करवा कर रिश्तों को तोड़ते थे। तो अल्लाह ताला ने इनके इन कामों की वजह से इनके ऊपर लानत की, इनको बंदर खिंजीर बनाया, और क़्यामत तक के लिए इनके ऊपर लानत बरसा दी। और फिर जब दज्जाल का ज़ुहूर होगा, इन यहूदियों को दज्जाल का साथी बनाया, और मुसलमान और ईसाई ये सारे मुसलमान बनकर यहूदियों को कत्ल करेंगे और दज्जाल को शिकस्त देंगे। चलें जी भाई, इंशाल्लाह आज के लिए इतना काफ़ी हो गया। अगर आप 5 मिनट के लिए तजवीद का वो कर लें, फिर हम दुआ कर लेते हैं इंशाल्लाह। ये आपको तजवीद की एक सूरत दोहरा देती हैं, फिर हम दुआ कर लेते हैं इंशाल्लाह। थैंक्स फॉर वॉचिंग, प्लीज सब्सक्राइब, लाइक, शेयर मुफ्ती सुफियान।